तो यो व्हाट्सअप गाइस, आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो आज मैग्नेट है मेरे पास, बहुत पावरफुल है। तो इस हमें वो जो फ्रिज, एक सेकंड, ये जो फ्रिज दिख रहा है ना, ये वाला, हाँ यही, इस पर हमें मैग्नेट चिपकाना है, ठीक है। तो अलग अलग लेवल होंगे, हाँ डिफ़िकल्टी बढ़ती रहेगी, हर देखते हैं हम कंप्लीट कर पाते हैं कि नहीं। ओके, ये है फर्स्ट लेवल, इजी है ना। फर्स्ट लग गया, ये देखो लग गया। एंड सेकंड लेवल, ये देखो लग गया, ये देखो लग गया। एंड थर्ड, एंड द थर्ड लेवल, लाइट चलो ना, हाँ थर्ड लेवल। देखो यहाँ से करूँगा मैं, क्या साउंड किया था उसने मैग्नेट ने, और कहाँ रुका है। फोर्थ लेवल लग गया आराम से, यहाँ पे लग गया। एंड फिफ्थ लेवल, और लग गया ये देखो रुको, देखो आपको दिखाता हूँ मैं, इधर आओ, ये देखो लग गया। एंड चलो फिर से कैमरा सेट करते हैं। एंड नाउ बस अब देखना आप कैसे, अरे बाप रे, हाँ ठीक है। अरे भाई मैग्नेट चिपक गया। बस अब देखो डिफिकल्टी यहाँ तक की हो गई। अब लेवल 6 है। अरे गलत जगह दिखा रहे हो, सामने है कैमरा इसलिए, तो ठीक है दूर हूँ मैं, ठीक है एक बार दिखा देता हूँ आपको काम। देखो ऑलमोस्ट दरवाजे के पास हूँ, देखो लेकिन दरवाजे से टच नहीं हो रहा। ठीक है, हाँ दरवाजे से देखो ऑलमोस्ट टच हो गया हूँ। 7th लेवल दरवाजे से टच होगा, बाकी और भी लेवल्स हैं। ठीक है, कैमरा सेट करते हैं वापस। एंड नाउ अब देखो ये मैग्नेट है, एक सेकंड रुक जाओ, 2 मिनट। लग गया, देखो दिख रहा है आपको, लग गया। पर वो इतना सस्ता भी नहीं मिलेगा ना। अब लेवल 7 पूरा दरवाजे से टच मिला, और आज ही छुट्टी कर दी। ओह शिट, मैंने कहा आज क्यों नहीं बुलाया तुमने। ये देखो यहाँ पर चिपका है। मैंने कहा ये क्या बात होती है, रुक जाओ वहाँ पर ही चिपका। इसका फोन ओवर स्मार्ट है। मैंने कहा ये क्या बात होती है। ये देखो नहीं यूं ये देखो यहाँ पर निशान वाले भी यहाँ लगा तो रीस्टार्ट होगा लेवल। फोन में ही लगता है, अंदर टेंशन में नहीं रहता ना, वो अपना बताता होगा। तो ये वाला ना, मुझे तो लग रहा है ये वाला लड़का नहीं पढ़ा पहले वाला तो भाई अच्छा पढ़ा होता। ओके एक और रिपीट है, 7 लेवल। ओके लग गया, दिख रहा है आपको नहीं ना। ओके सुनाई देगा, ये भी नहीं मिलना इसको 10 साल को एक महीना होगा। अब मुझे पता नहीं था, आज मैंने इसकी लग गया गाइस। कंप्लीट लिखाया मैंने, कंप्लीट करो। अरे सेट हो गया कैमरा। अरे यार लेके चलो कैमरा। तो ये देखो ये फ्रिज है यहाँ पर। एंड चलो मैंने बोला है, लेकिन क्या फायदा अगर ये कैमरा सेट है। ये भी लगेगा तो ये पढ़ाई नहीं पाया तो क्या फायदा। एंड फायदा नहीं ना। नाउ मैंने लेवल बोला है कि तुम्हारे जैसा कोई लड़का नहीं लेवल 8। और ये था ना ऊपर ही था, वो भी सही था। रुक जाओ आपको मैं दिखाऊंगा, पहले तो आपको सब कुछ दिखना चाहिए। अब लेवल यहाँ से रुक जाओ, कैमरा कहीं और सेट होगा। ये तो बहुत तेज आवाज है, मैग्नेट है भाई। बात कर रही थी आकाश से, ये कह रहे बता मैं छुट्टी लेगा 5000 रुपए छुट्टी नहीं कट जाएगी। मैं बताओ रुक जाओ, यहाँ से नहीं हो रहा है। 5
ले डुगू, बहुत टेस्टी खीर है, ले। खीर नहीं, लेकिन मैथ वर्थ नहीं करवा पाऊंगी ना बाकी चीजें। तो गाइस अभी मैं खाना खा रहा हूँ, उसमें 2 मिनट रुक जाओ। ओके तो गाइस चलो, अब नेक्स्ट लेवल बहुत दूर से है। ओके ये 8th लेवल है। 8th लेवल तो होना चाहिए ना हार्ड। तो 8th लेवल होगा किचन से। एंड हो गया, पोजीशन में गलत कर दिया है, दूसरी जगह रखना पड़ेगा कैमरा। ये पोजीशन सही है एकदम। तो नेक्स्ट लेवल होगा किचन से। एंड 8th लेवल हो गया, देखो लग गया यहाँ, ये रहा। एंड नेक्स्ट लेवल होगा वो 9th लेवल, यहाँ से। ओके नाउ नहीं हुआ। ओ ना हुआ है, लेकिन नीचे हुआ है। मैं इधर करना है, मार के। तो 9th लेवल रिस्टार्ट है। तो ओके, ओ हो गया, ये देखो हो गया। ओके 10th लेवल नहीं, यहाँ से करने की सोच रही हूँ। अरे नहीं हो पाया। बाकी ये तो बस ये कहीं और रहने वाले मैंने। अरे बाप रे, ये मैग्नेट की तरह पावरफुल है। देखो क्या फायदा खाना। नहीं अभी जो आप बोले तो वही सही। क्या? फ्रेंच फ्राइज, मैगी और तरबूज। सुन लिया? हो गया। दिख रहा है? नहीं दिख रहा। ओके तो मैं इसको थोड़ा सा साइड लेवल रहता हूँ। अरे नीचे चला गया, लेकिन लगा है। तो ओके 10th लेवल भी कंप्लीट है। 11th लेवल एंड हो गया। पागल क्या? यहाँ सारी वो गिर जाएगी। मैं यहाँ रख देता हूँ। मैं रख देता हूँ। सॉरी गाइस, कहीं खाना में भी होगा तो ये दो यहाँ रखिए। ओके लग गया है। 12th लेवल यहाँ से। रुक जाओ, मैं आपको कैमरा उठाकर ला के दिखाता हूँ। हाँ तो देखो नेक्स्ट लेवल हो गया यहाँ से। देखिए स्टिक लग पाता है कि नहीं मैग्नेट। अगर हो गया तो सबको लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ओके एंड 3 2 1 रुक जाओ, कैमरा में नहीं आ रहा है। तो तभी मैंने वो कुछ और काम कर रहा था तो मैग्नेट कहीं और चिपक गया था। हाँ तो फिर से आ गया हूँ मैं। तो कुछ और काम कर रहा था मैं। तो चलो मैग्नेट को लगाते हैं। 1 सेकंड यार, फिर से काम आ गया। बार मेरा भाई बुला रहा है। ओके मैं वापस आ गया हूँ। अब सुनो, अगर लग गया ये फ्रिज में मैग्नेट ये, तो सबको लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ओके ओके 3 2 1 ओके थोड़ा देर लग रहा है एंड लेट्स गो। लग गया, ये लगा दिख रहा है। अब जूम करके देखो
फुल जूम करा मैंने, वो तो दिख रहा है, दिख रहा है, ये देखो दिख रहा है। तो लग गया, ये लास्ट लेवल था। सबको लाइक करना, आप लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बाय।